الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويطوف عليهم ولدان مخلدون محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، اسلامی تعلیمات پر ارغر غور و تدبر کیا جائے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ کے تعاملات، آپ کی طرز زندگی اور آپ کے رہن سہن کو اگر دیکھا جائے تو یہ چیز بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ اسلام نے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اسلامی تعلیمات نے چھوٹے بچوں کے ساتھ تعامل کو کتنی زیادہ ترجیح دی ہے۔ چھوٹے بچوں کے ساتھ پیار و محبت، ان کو بوسہ لینا، ان کو گود میں اٹھانا، ان کے ساتھ کھیل کود کرنا، ان کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے خاص گوشے تھے۔ بدقسمتی ایسی ہے کہ ملک میں آئے دن جو حالات پیش آ رہے ہیں اور روزانہ نئے واقعات سننے میں آتے ہیں، اب یہ واقعات چھوٹے بچوں کے ساتھ ناروا سلوک سے متعلق بھی ہمارے سامنے آنے لگے ہیں کہ فلا اسکول میں مذہبی تفریق کی بنیاد پر کسی بچے کو بعض بچوں نے مارا، زد و کوب کیا، ٹیچروں نے ان کے ساتھ ناروا سلوک کیا، ان کے ساتھ غلط تعامل اختیار کیا گیا۔ یہ نئی نسلیں جو نئے پود ہیں، ابھی کوپل کی شکل میں ان کو استادوں اور اسکولوں کے حوالے کر کے اس بات کی کوشش کی جاتی ہے کہ یہ پڑھ لکھ کر کے ملک کے لیے، وطن کی ترقی کے لیے اور ملک کے اندر امن و سلامتی کے لیے کچھ کریں گے۔ لیکن اگر ان کے ساتھ ایسا سلوک اور اس انداز کا رویہ اختیار کیا جاتا رہا اور حکومتوں نے اس پر کوئی اسٹینڈ نہیں لیا، کوئی فیصلہ نہیں کیا، کوئی سخت فیصلہ کر کے ان چیزوں پر روک نہیں لگائی گئی، تو سمجھ لیں یہ ملک کی تباہی کا سامان ہے۔ اللہ رب العالمین ہم کو ہر انداز سے محفوظ فرمائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر آپ دیکھیں گے، آپ کی سیرت کا مطالعہ کریں گے، آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے افراد، آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے بچے، خواتین اور جو لوگ بھی آپ کے پاس آ کر کے بیٹھتے تھے، آپ کے ساتھ معاملات کرتے تھے، ان کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا تعامل ہوا کرتا تھا، کس انداز سے ان کے ساتھ پیش آتے تھے، یہ پوری داستان ہے۔ ایک مجلس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بچے کو بوسہ لے لیا، ایک دیہاتی شخص نے، ایک بدو انسان نے آ کر کے کہا کہ ہم نہیں جانتے کہ اس انداز سے بچوں کو بھی بوسہ لیا جاتا ہے، آپ نے اس کو بوسہ کیوں لیا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو رحم نہیں کرتا، جو شفقت نہیں کرتا، جو پیار و محبت نہیں کرتا، اللہ رب العالمین اس کے اوپر رحم نہیں فرماتا، اس کے ساتھ پیار و محبت نہیں کرتا۔ یہ اسلام کا سلوک تھا، اسلامی رواداری تھی، اسلامی طرز زندگی تھی، سیرت رسول کا گوشہ تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے اختیار کیا۔ چلتے پھرتے سڑکوں پر کھیلنے والوں بچوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلام کرنے میں پہل کرتے تھے، کبھی آگے بڑھ کر کے پیچھے کی جانب سے ان کی آنکھوں پر اپنا ہاتھ رکھ کر کے ان کے ساتھ کھیل کود کیا کرتے تھے، ان کے ساتھ بہتر تعامل کرتے تھے، ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے،
सफर करते थे तो उनको प्यार और शफकत के साथ बुला करके दीन इस्लाम की तालीमात उनके सामने पेश करते थे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वतीरा था। आपने कभी भी बच्चों के साथ सख्ती का रवैया न इख्तियार किया, न इख्तियार करने का हुक्म दिया, इल्ला ये कि रब कायनात की इबादत, तौहीद की तनफीज और दीन इस्लाम के तनफीज और पैदाइश के मकसद को बरूए कार लाने का मसला हो तो आपने उनके साथ सख्ती का रवैया इख्तियार करने का हुक्म दिया है। वरना आम तौर से आप उनके साथ नरमी इख्तियार करते, खेलते कूदते, उनके साथ हंसी मजाक करते, जब उनके साथ बैठते या सवारियों पर चलते तो अपने पीछे बैठा करके उनको दीन की तालीमात दिया करते थे। एक बच्चे ने दस्तरखान पर बैठे हुए जब हाथ अपने प्लेट में घुमाना शुरू किया और दाएं बाएं जानिब उसका हाथ टटोलने लगा किसी चीज को, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे को इंतहाई शफकत के साथ बताया कि अल्लाह का नाम लेकर के खाओ, वह कुल मिम्मा यलीक, और जो कुछ तुम्हारे सामने है उसमें से खाओ। आदाब सिखाए, तरीका सिखाया, आप इस्तिंजा और कजाए हाजत के आदाब बताते थे, खवातीन के साथ बेहतरीन सुलूक करते थे, खवातीन को बच्चों की तरबियत पर उभारा करते थे। ये इस्लाम का चेहरा है, ये इस्लाम का रवैया है, ये इस्लाम की तालीमात है। आज के दौर में कोई नारवा सुलूक करे, सख्ती इख्तियार करे तो ये उसको मुबारक हो, उसकी तहजीब को मुबारक हो, उसके मिजाज को मुबारक हो, उसके रवैये को मुबारक हो, लेकिन इस्लाम ने मुसलमानों को बेहतर अंदाज की जिंदगी गुजारने का हुक्म दिया है। यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में बच्चों की तरबियत, उनकी तालीम, उनको मस्जिदों से जोड़ने, उनके साथ उठने बैठने, हर चीज के बारे में कुछ ना कुछ तालीमात सीरत रसूल और सुन्नत रसूल के अंदर मौजूद हैं। आइए उसी गोशे को सामने रखते हुए आप हजरात के सामने चंद चीजें पेश कर दी जाएं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे बच्चों के साथ और नौमौलूद बच्चों के साथ कौन सा रवैया इख्तियार करते थे। सहाबे किराम के घरों में जब बच्चों की पैदाइश होती थी, पैदाइश के फौरन बाद सहाबे किराम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बरकत हासिल करने, तबर्रुक की दुआ कराने, बरकत की दुआ कराने के लिए बच्चों को गोद में लेकर के दरबारे रिसालत में हाजिरी देते थे। आप फौरन बढ़ करके उन बच्चों को अपनी गोद में उठा लेते, बोसा लेते, बरकत की दुआएं देते, तहनीक करते, यानी खजूर को चबा करके अपने मुंह से झूठा करके बच्चों के मुंह में डाल देते। जो नौमौलूद बच्चे के बारे में मसनून अमल है वो आप किया करते थे। उसके बाद बच्चे का नाम रखते थे, बरकत की दुआ करते थे, बच्चे को गोद में लेकर के बैठते उठते थे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वतीरा था। हसन और हुसैन रजी अल्लाह तआला के बारे में आपको मालूम होना चाहिए कि उन दोनों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी गोद के दोनों बाजुओं पर उठा करके मस्जिद में तशरीफ लाते, इमामत के मुसल्ले पर बढ़ जाते, गोद में लेकर के इमामत करते, रुकू में जाते तो बच्चों को नीचे बैठा देते, जब दोबारा उठते तो दोबारा गोद में ले लिया करते थे। और यही वतीरा जब आपकी बेटी ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला की वफात हुई तो उनकी बेटी यानी अपनी निवासी उमामा रज़ियल्लाहु तआला के साथ आपने जो वतीरा इख्तियार किया उनको साथ में, ताकि घर में रह करके वो गमजदा ना हो जाए, अफसोस ना करे, रोए और गिड़गिड़ाए नहीं, अपनी गोद में लेकर के मस्जिद में लाते और गोद में उठा करके इमामत करते थे। और बाद रिवायात में है कि दोनों कंधों पर खुतबे जुमा देते वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुबारक कंधे पर हसन रजी अल्लाह तआला को और दूसरे कंधे पर हुसैन रजी अल्लाह तआला को बैठा लेते थे और बैठा करके खुतबा दिया करते थे। आज हमारी गैर इस्लामी जहनियत का यह अलमिया है कि अगर कोई इमाम खतीब खुतबे जुमा में या इमामत के मुसल्ले पर बच्चे को पास भी बैठा ले
तो मस्जिद के अंदर फसाद खड़ा हो जाएगा, लोग शोर करने लगेंगे, लोग पता नहीं क्या क्या इत्तेहामात लगाने लगेंगे। आज मस्जिदों से बच्चों को और औरतों को रोक दिया गया, ये भी बच्चों की तरबियत की कमजोरी और ख्वातीन की तरबियत की कमजोरी का बुनियादी सबब है। हमको इससे दूर जाना चाहिए और सारे खानदान को, बच्चों को, ख्वातीन को मस्जिदों से जोड़ करके मस्जिदों को आबाद करना चाहिए। यह हमारी बुनियादी जिम्मेदारी है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के साथ जो वतीरे इख्तियार करते थे, उनमें से एक चीज यह है कि आप बच्चों के साथ खेला कूदा करते थे। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु, जो कि आपके गुलाम भी हैं, फरमाते हैं कि मैंने 10 साल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, आपके लिए पानी लाता, कोई चीज खाने पीने की पेश करता, आपके बिस्तर को ठीक करता, सारी की सारी खिदमत करता, लेकिन इन 10 सालों में कभी मुझको लफ्ज़ उफ तक सुनने का मौका नहीं मिला। आपने कभी यह नहीं कहा कि तुमने ये काम ऐसे क्यों किया और ऐसे क्यों नहीं किया, ऐसा कभी एतराज नहीं किया गया। सही करते या गलत करते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको कबूल फरमा लिया करते थे। तो अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान अहसनन नासी खुलुकन, के सबसे ज्यादा बाअखलाक शख्सियत के हामिल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। और कहते हैं कि मेरा एक भाई था, छोटा सा बच्चा था, जिसको अबू उमैर कहा जाता था। सही मुस्लिम की रिवायत है, कहते हैं कि अबू उमैर के साथ आप खेला करते थे। अबू उमैर नामी बच्चे ने पिंजरे में एक परिंदा पाल रखा था, उस परिंदे को सामने बैठा करके उससे बातें करता था, खेलता था, उसके साथ चहल करता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उसको देखते तो आप भी परिंदे के साथ खेलते, बच्चे के साथ हंसी मजाक करते, जब उसके घर जाया करते तो फरमाते या अबा उमैर मा फअलन नुगैर, ए अबू उमैर नामी बच्चे, तुम्हारे नुगैर नामी परिंदे को क्या हो गया, वो कहां है, उसको लाओ, हम भी उसके साथ खेलें, हंसी मजाक करें। यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तआमुल था। और बाद रिवायात में मिलता है कि एक रोज उसके घर तशरीफ ले गए, देखा तो बच्चा किनारे कोने में गमजदा बैठा है। आपने फौरन दरियाफ्त किया कि इस बच्चे को क्या हो गया, बताया गया कि बच्चे का परिंदा मर गया है, फौत हो गया है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे को तसल्ली दी। सहाबे किराम और मुहद्दिसीन ने इन रिवायतों को नकल किया, बाज मुनाफिकों ने, बाज मुस्तशरिकीन ने इस चीज पर एतराज किया है कि इतने छोटे से वाकये को इतनी मुकद्दस किताब के अंदर बयान करने का क्या मतलब बनता है, इस हदीस से हमको क्या तालीम मिलती है। जब कोई तालीम नहीं मिलती तो मुहद्दिसीन को क्या जरूरत थी कि इस वाकये को अपनी किताब के अंदर जिक्र करें, जबकि इसके अंदर सिर्फ परिंदे को पालने, बच्चे के साथ उठने बैठने की बात कही गई है। तो इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह और दूसरे बाज मुहद्दिसीन ने इसी रिवायत से 36 बुनियादी मसाइल मुस्तंबत किए, जिसकी बुनियाद पर इस्लाम के मुख्तलिफ अंदाज की चीजों और मुख्तलिफ अहकामात को समझा जा सकता है। समझा जा सकता है कि परिंदे को पालना जायज है, समझा जा सकता है कि बच्चा किसी का बाप नहीं होता उसके बावजूद उसकी कुन्नियत रखना यह जायज है, समझा जा सकता है कि बच्चे के साथ एक कायद का, एक लीडर का, एक बड़े का, एक रहनुमा का, एक आलिम दीन का, एक मुफ्ती का, एक खतीब का क्या वतीरा होना चाहिए। ये सारे के सारे मसाइल उन रिवायात से मुस्तंबत करके जिक्र किए गए। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान मुबारक से निकला हुआ छोटा सा कलिमा ही क्यों ना हो, वो हमारे लिए एक उसवा है, एक पत्थर की लकीर है, कयामत तक के लिए उससे मसाइल मुस्तंबत किए जाते रहे लेकिन उसका हक अदा नहीं किया जा सकता। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बच्चे के साथ खेला कूदा करते थे। इसी तरीके से बच्चों के हुकूक का ख्याल करना, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
सीरत का एक अहम गोशा था। सहल साद बिन सहल रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उतिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिकदह फशरिबा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक कटोरा लाया गया, उसमें पीने का कुछ शरबत या कोई दूध या कोई पीने का सामान था। वो कटोरा ला करके आपकी खिदमत में पेश किया गया। दस्तरखान सजा था, दाएं जानिब एक छोटा सा बच्चा बैठा था और बाएं जानिब बड़े बड़े मशाइख और बड़ी बड़ी शख्सियतें और मेहमान बैठे थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां पर बच्चे के हक का ख्याल करते हुए जब कटोरा पीने के बाद आगे बढ़ाना चाहा तो देखा कि मेहमान तो बाएं जानिब हैं और मेहमान को पहले दिया जाना चाहिए, लेकिन हक बनता है इस छोटे बच्चे का जो मेरी दाएं जानिब बैठा है। तो बच्चे से कहते हैं, ए प्यारे बच्चे, अगर इजाजत दो तो मैं ये कटोरा पहले मशाइख की जानिब बढ़ा दूं, इन बुजुर्गों की जानिब बढ़ा दूं, इन मेहमानों की जानिब बढ़ा दूं। बच्चे ने कहा कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जो कटोरा मुझको मिलने वाला है, मैं उस पर किसी और को तरजीह दे दूं, ऐसा मुमकिन नहीं है। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले कटोरा बच्चे को दिया, उसके बाद वो कटोरा आगे बढ़ाया गया। ये तरबियत और हुकूक का ख्याल करने का रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का पहलू था जो आज के दौर में मफकूद है। हमें इस पर तवज्जो देनी चाहिए। यह सही बुखारी की रिवायत है। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों की तरबियत के लिए इस बात का ख्याल करते थे कि बच्चों से मजाक में भी झूठ ना बोला जाए, मजाक में भी झूठ ना बोला जाए। आज बहुत ज्यादा रिवाज है कि बेटा ऐसा कर दोगे तो ये दिला दूंगा, ऐसा कर दोगे तो चॉकलेट दिलाऊंगा, साइकिल दिला दूंगा, फला चीज दिला दूंगा, और उसके नतीजे में बच्चा वो काम करता है और बाप अपने वादे को भूल जाता है। ये झूठ है, और इस झूठ के साए में पलने वाला बच्चा झूठी तरबियत इख्तियार करता है, झूठ बोलना सीखता है। लिहाजा ऐसा करने से हमको परहेज करना चाहिए। अब्दुल्ला बिन आमिर रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कहते हैं, दाअतनी उम्मी, मेरी वालिदा ने मुझको आवाज दी, बुलाया, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर में मौजूद थे, बैठे हुए थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उसकी वालिदा को पुकारते हुए देखा और ये कहते हुए देखा कि आओ मैं तुमको कुछ देने वाली हूं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन पूछा कि तुम क्या देने वाली हो। तो उन्होंने फरमाया कि मैं उसको खजूर देने वाली हूं। बच्चा आया, उसको खजूर दिया गया, और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमा अन्नकी लौ लम तुअतीहि शैअन, अगर तुम उसको कोई चीज ना देती, कुतिबत अलैकी कज़िबा, तो तुम्हारे ऊपर एक झूठ लिख लिया जाता। मजाक में भी बच्चों की तरबियत के खिलाफ है कि उनके सामने झूठ बोला जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को खेल कूद दिखाने का एहतमाम करते थे। आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं, उनकी कम उम्री थी, कम उम्री में रुख्सत होकर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आ गई थी, बालिग हो चुकी थी। फरमाती हैं कि मैं अपने हुजरे के दरवाजे पर बैठ जाती थी और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे के चौखट पे खड़े होकर के चादर तान दिया करते थे कि मैं उसके पीछे से पर्दा करके मस्जिद नबवी में होने वाले खेल कूद और उसका मुशाहिदा करूं। फरमाती है कि बाज हबशी बच्चे मस्जिद नबवी में खेल कूद करते थे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दे के साथ मुझको पर्दे के पीछे करके इस बात का मौका देते थे कि मैं भी उसके जरिए से दिलचस्पी पैदा करूं, वहां खड़ी रहूं और मायूस होकर के घर में बैठी ना रहूं। यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, आपका वतीरा और आपकी तालीमात और आपकी सीरत का बुनियादी गोशा है। लिहाजा इस चीज का ख्याल करना यह भी हमारी जिम्मेदारी है।
ये सही बुखारी की रिवायत है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों की तालीम और तरबियत का हुक्म देते हुए फरमाया, मुरु औलादकुम बिल अबना, मुरु औलादकुम बिस सलाती लिसबई सिनीन, कि अपने बच्चों को 7 साल की उम्र में नमाज का हुक्म दो। वज़रिबूहुम वहुम अबनाउ अश्र सिनीन, और उनके साथ सख्ती करो। मौजूदा हालात के लिहाज से जो भी इम्कानात हैं सख्ती करने के, जिसके नतीजे में वो बिदक ना जाएं, सरकश ना हो जाएं, जरूरत से ज्यादा सख्ती करने के नतीजे में तुम्हारे काबू से बाहर ना हो जाएं। माहौल के लिहाज से जितना मुमकिन हो उतनी सख्ती करो। अगर वो 10 साल की उम्र में पहुंचने के बावजूद नमाज ना अदा करें, ये 3 साल की मुद्दत नमाजी बनाने की ट्रेनिंग है। रब कायनात की शनाख्त और उसको पहचानने की ट्रेनिंग है। रब कायनात की शुक्रगुजारी अदा करने की ट्रेनिंग है। इसी वजह से आपने फरमाया कि 7 साल की उम्र में तुम बच्चों को नमाज का हुक्म दो, जबकि हकीकत यह है कि 7 साल की उम्र में बच्चे के ऊपर नमाज वाजिब नहीं होती, बल्कि अक्सर बच्चों पर 10 साल की उम्र में भी नमाजें वाजिब नहीं होती, क्योंकि आम तौर से बच्चे 10 साल की उम्र के बाद बालिग होते हैं। कुछ इलाकों में जल्दी बालिग हो जाते हैं, लेकिन बालिग ना होने के बावजूद उनके साथ ये तरीका इख्तियार किया जाना ये हमारी जिम्मेदारी है। और उसके बाद फरमाया, वह फर्रिकू बैनल मवाजे, जब 10 साल के हो जाएं तो एक बिस्तर पर 2 बच्चों को मत सोने दो, उनका बिस्तर अलग कर दो। कोई साहिब इस्तेतात है तो उनका कमरा अलग कर दे, उनको अलग अलग सोने का इंतजाम किया जाए, ताकि उनके अंदर मुस्तकिल मिजाजी पैदा हो और अखलाकी खराबियों से वो दूर रहें। आपस में घुल मिल जाने के नतीजे में जो चीजें पैदा हो सकती हैं उनसे इज्तनाब किया जाए, और उनके अंदर मुस्तकिल मिजाजी पैदा करने के असबाब पैदा किए जाएं। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो कि सही बुखारी की रिवायत है। अल्लाह के जो कि शुएब अल मावूत रहमतुल्लाह अलैह ने जिस रिवायत को हसन करार दिया, इसी तरीके से सही इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा और सीरत मुबारका के अंदर जो गोशे बच्चों के साथ सुलूक करने के पाए जाते हैं, उनमें से एक गोशा यह है कि बच्चों के दरमियान अदल व इंसाफ से काम लिया जाए। नुमान बिन बशीर रजी अल्लाह तआला जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उनकी अहलिया ने उनसे कहा था कि एक बच्चे को कोई हदिया या हिबा आप देंगे या किसी को भी दें, जब तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस पर गवाह नहीं बना लेंगे, मैं उस हदिये पर अपनी आमादगी और रजामंदी का इजहार नहीं कर सकती हूं। लिहाजा वो गए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे और फरमाया, मैं अपने इस बेटे नुमान को कुछ हिबा करना चाहता हूं, हदिया करना चाहता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन सवाल किया, क्या तुम बकिया बच्चे और बच्चियों को भी यही हिबा दे रहे हो, यही हदिया कर रहे हो, इसी अंदाज से कोई चीज दे रहे हो? तो उन्होंने फरमाया कि नहीं, मैं सिर्फ इसको दे रहा हूं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरमला फरमाया कि तब मैं जुल्म और जोर पर गवाही नहीं दिया करता, पहले जाओ सारे बच्चों के साथ अदल और इंसाफ करो और उसके बाद आकर के मेरी गवाही हासिल करना, उसके बगैर मैं गवाही नहीं दे सकता। ये आज के दौर का एक बहुत बड़ा अलमिया है, जो अलमिया बाप के गुजर जाने के बाद भाइयों के दरमियान जंग पैदा कर देता है। ये खराबी जो नाइंसाफी की खराबी है, एक को तरजीह देने और दूसरे को किनारे कर देने का जो पॉलिसी है, इसके नतीजे में न जाने कितने खानदान टूट गए, खानदानों के अंदर दरारें पड़ गई, भाई बहनों के दरमियान नफरतें पैदा हो गई। ये अदल और इंसाफ, मोहब्बत और भाईचारे को जन्म देने वाली चीज है, लिहाजा हमको इसकी रियायत करनी चाहिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के दरमियान इंसाफ का हुक्म दिया करते थे, बच्चों से मोहब्बत
और उल्फत की बेशुमार मिसालें सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मौजूद हैं। हसन और हुसैन रजी अल्लाह तआला, उमामा बिनते ज़ैनब रजी अल्लाह तआला, इन लोगों की मिसाल आपके सामने रखी गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आलम तो ये था कि किसी नमाज में इमामत फरमा रहे थे, हसन और हुसैन रजी अल्लाह तआला में से किसी एक ने सजदे की हालत में आपको अपनी सवारी बना लिया, सजदे में पीठ पर चढ़ गया वो निवासा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खलल नहीं डालना चाहा, सजदा तवील कर दिया। सहाबे किराम को तश्वीश होने लगी कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई मामला पेश आ गया है। सलाम फेरने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजाते खुद सहाबे किराम को मुखातब करते हैं और फरमाते हैं कि क्या जानते हो कि मैंने एक सजदा खिलाफ मामूल तवील क्यों कर दिया। सहाबे किराम ने जब खामोशी इख्तियार की तो आपने फरमाया, मेरे इस बच्चे ने मुझको सवारी बना लिया था, मैं इसके शौक में खलल पैदा नहीं करना चाहता था। यह था इस्लामी तरबियत का मौकिफ और उसका पहलू जिसकी बुनियाद पर यह इस्लामी काफिला ऐसा चला कि इन लोगों ने ऐसे कारनामे अंजाम दिए कि आज भी अहादीस की किताबों में, सीरत की किताबों में, इस्लामी तारीख की किताबों में उन सच्चे वाकयात का अगर मुताला किया जाए तो आज भी जारो कितार आंसू हमारे आंखों से बहने लगते हैं कि इतने पाकीजा और इतनी मुकद्दस शख्सियत इन लोगों ने किस अंदाज से जिंदगी गुजारी है। जरूरत है कि आज इन चीजों को इख्तियार किया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास करके बच्चियों यानी लड़कियों की तकरीम और लड़कियों की तालीम और तरबियत और लड़कियों की तरबियत के बारे में आपने गवाही दी। फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन आला जारियतैनी, जिसने दो लड़कियों की तरबियत की, उनको पाला पोसा, जो दो लड़कियां यतीम हैं, माँ बाप से महरूम हैं या कम से कम बाप से महरूम हैं, ऐसी दो बच्चियों की कोई किफारत करता है, उनकी तालीम का खर्च उठाता है, उनके खाने पीने का इंतजाम करता है, उनके दवा इलाज का इंतजाम करता है, उनके रहने सहने का इंतजाम करता है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हत्ता तबलुगा, यहां तक कि वो दोनों बालिग हो जाएं, शादी के काबिल हो जाएं। शादी के काबिल होने तक उनकी तरबियत करने वाला, उनको पालने पोसने वाला, फरमाया, अना व हुआ यौमल क़ियामती, मैं और वो कयामत के दिन इस तरीके से होंगे, वह वम असाबियाहू, आपने अपनी दोनों उंगलियों को मिला दिया, यानी जैसे ये दोनों उंगलियां करीब हैं यतीम बच्चियों की और लड़कियों की तरबियत, सच्ची तरबियत करने वाला, इस्लामी तरबियत को अंजाम देने वाला, उसकी जिम्मेदारी उठाने वाला, कयामत के दिन मेरे शाना बशाना चलेगा, मेरे साथ उसका हश्र होगा, मेरे साथ जन्नत में उसको आला मकाम दिया जाएगा। ये बच्चियों की और छोटे बच्चों की तरबियत पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका के छोटे छोटे गोशे थे। अगरचे ये मौजू ऐसा है जिस पर साल भर गुफ्तगू की जाए तो उसको समेटा नहीं जा सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम कुरान और सुन्नत के मुताबिक नई नस्लों की इस्लामी तरबियत की जिम्मेदारी को उठाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए ऐसे स्कूलों और मदरसों का इंतखाब करें जहां पर उनको रब कायनात की शनासाई के बारे में बताया जाए, जहां मजहबी तफरीक की बुनियाद पर उनको जदोकोब किया जाए। ऐसे मकामात से हमको परहेज करना चाहिए। हम गुजारिश करेंगे, अपील करेंगे कि इस किस्म के वाकयात पर काबू पाया जाए, इसके खिलाफ सख्त कार्रवाइयां की जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको इन बातों की तौफीक अता फरमाए। हम जब तक जिए तब तक इस्लाम पर जिए, जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हो। बारक अल्लाह लना वलकुम फिल कुरान मजीद ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحميد إنه تعالى
جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم۔